गाइस, वेलकम टू अनदर ब्लॉग। अभी हम लोग जा रहे हैं सूरज की बाइक पिकअप करने के लिए। कल हम लोग देकर आए थे रिपेयर के लिए, तो अभी जा रहे हैं पिकअप करने के लिए। उनका रिपेयर सेंटर से कॉल आ गया कि बाइक रेडी हो गई है। अब चलते हैं, पिकअप करते हैं और देखते हैं कितने की चपत लगी है। और साथ ही कॉस्को जाएंगे ग्रोसरी करने। तो चलिए चलते हैं। पहले से आकर बैठ गए आप? आज टाइम भी कम है, 6 बजे कॉस्को बंद हो जाता है। कोई नई बात आप करो तो कुछ बोलूं भी, ये तो पुराना ही है। एज पर ही हम लोग दौड़ते भागते हैं। बढ़िया है ना, अच्छा है, मोर प्रोडक्टिव। 2 जगह जाना, बाइक पिकअप करनी है। ओह मैन, एक और आ रही है। कंफ्यूज हो गया बेचारा। ओ इधर जाएंगे, वो इधर जाएंगे। हमारे नेबर्स चलो। उल्टा सुल्टी गाड़ी खड़ी कर देते हो पर एक्सपेक्ट करते हो वही जाए। नहीं, वो मोड़ रहे थे ना, कंफ्यूजन होता है। अगर मैं भी चलता तो मैं चला गया। इट्स बेटर टू गिव देम। तो पहले हम कहाँ जाएंगे? कार पिकअप, कार नहीं, दिमाग में कार ही है। बाइक पिकअप करने के लिए। आई थिंक सो। बाइक भी 7 बजे बंद हो जाती है, कॉस्को 6 बजे एंट्री बंद होती है। सो आई थिंक वी कैन स्टिल डू इट। 5 बज रहा, आधा घंटा लगेगा बाइक पिकअप करके। अदरवाइज फिर बाइक नहीं पिकअप होगी आज 7 बजे, वो भी बंद हो जाता है। आई होप पहुंच जाएंगे टाइम से। नहीं होगा तो कॉस्को फिर कल करेंगे। और क्या वर्स्ट केस सिनेरियो। आई थिंक पिकअप करके और फिर हम उधर से उधर निकल जाएंगे तो हो जाएगा। आई होप सो। सब उल्टी सुल्टी ड्राइविंग कर नहीं, आपको ऐसा लग रहा है। एक्चुअली सब अपने हिसाब से सही कर रहे हैं। हम नीचे से उतरेंगे तो कहाँ जाएंगे बेचारे? नीचे से? ऊपर से आ रहा था ना वो, ऊपर से उतरेंगे यार। तो नीचे आ रहा था, रोड क्रॉस किया अपने लेन में। इस खाली और ऊंची नीची सड़क से होते हुए, फॉल का मजा लेते हुए, फॉल कलर को एंजॉय करते हुए हम दोनों निकल लिए हैं अपनी मंजिल की तरफ जाते हुए। ये सारी माउंटेन के लिए है बाइक। इसके व्हील्स देखो, एकदम मोटे मोटे हैं। अरे ये कितना छोटा है। आपकी बाइक आ गई उधर। इसका प्राइस है 2899। ये सस्ती है फिर भी, उधर ना 6000 7000 ऐसे हैं। Do you have this to replace this? क्या चेक कर रहे हैं? ये रिफ्लेक्टर को चेंज कराना हम लोग भूल गए थे, तो अभी उसको ही चेंज कराने में लगे हुए हैं। ये भी ब्रोकन था। अपना बाइक रिपेयर कराने में लगे हुए थे और मैं ऐसे स्टोर में टहलने लगी। टहलते टहलते मैं चली गई बाइक वाले सेक्शन में ही। और ये नॉर्मल वाली बाइक है और इसके प्राइस एक बार देख लीजिए कितने एक्सपेंसिव है ये। और फिर मेरी नज़र पड़ी थोड़ी डिफरेंट तरह की बाइक पे और फिर मैं उधर की तरफ रुख कर ली। ये ब्लू वाली, ये ई बाइक है और 1 बज रहा। इसकी प्राइस पे भी नज़र डालिए आप लोग। बाइक इतनी एक्सपेंसिव हो सकती है, मैंने नहीं सोचा था। वाह, थैंक यू सो मच। तो कितने का बना आपका बिल?
ठीक बना। लमसम बता दीजिए। $76। दोनों ब्रेक पैड चेंज किया है और पीछे का ब्रेक जो पैड क्या पॉइंट? ये दोनों ब्रेक ओके। ये दोनों ब्रेक चेंज किए हैं, फ्रंट एंड बैक। और ये अलाइनमेंट किया है इसको, व्हील हाँ ओके। टाइट किया है। और क्या किया है बस। और ये $10 ओके। बैन रखने का ये फायदा है, यप। जो मन में आए आराम से अंदर डाल दो, कोई टेंशन नहीं। हेल्प करूं क्या मैं भी? नहीं जरूरत नहीं। बस हो गया। बाइक को भी बेल्ट लगा दीजिए। नहीं बेल्ट की जरूरत नहीं है, हो गया। नॉर्मली इस पे लगता है कि उस पहिए से ही रुक रहा है। ओके चला रहा है। चलिए फ्रेंड, यहाँ का हो गया काम। अब चलते हैं कॉस्को, क्योंकि कॉस्को भी अब क्लोज होने वाला है। 6 पे ही होता है ना? अंदर मिलती हूँ। पहुँच गए कॉस्को और अभी टाइम हो रहा है 5:40। 6 पे बंद हो जाएगी, तो उसके पहले हम घुस जाते हैं अंदर। पहले तो हम लोग लेट लतीफ़ निकलेंगे, ऊपर से भागेंगे। कितना सही टाइम मैनेजमेंट है। देखो अभी 6 बजे के पहले अंदर घुस गए तो फिर शॉपिंग हो जाएगी। टाइम का वेस्ट करना। कॉस्को एक होलसेल शॉप है और यहाँ पे हाउस रिलेटेड हर चीज़ मिल जाती है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स हो, फूड हो, क्लोथिंग हो, शूज़ हो, डेकोरेशन का हो, मतलब एवरीथिंग। जहाँ जाते हैं हम लोग शॉप बंद करा के ही निकलते हैं। है ना? बंद हो गई, बंद होने का टाइम आया था। अच्छा लग रहा है। यस, तो वेदर कितना अच्छा है ना? पीछे का बैकग्राउंड देखो या वाह, कितना सुंदर लग रहा है। वाह, चले। हमने हमारी कार्ट भर ली है, ये देखिए। चलो जेब डंप करते हैं अपनी कार में और फिर निकलते हैं घर के लिए। डार्क हो गया। हाँ, गैस लेना भी। ओके, अभी आ गए हम लोग गैस लेने और ये रही भीड़ गैस स्टेशन पे। लगता है आज की पब्लिक सारी यही है। क्लोजिंग टाइम भी हो रहा है ना। बाहर जा रही है हैलोवीन परेड, चलिए हम भी देखते हैं। फायर ट्रक और एम्बुलेंस इसी के लिए आई हुई है। हेलो फ्रेंड्स, आज है हैलोवीन और आज मैं जा रही हूँ मॉल में देखने हैलोवीन। एक्चुअली अब से पहले सिर्फ मैंने सुना ही है, कभी गई नहीं हूँ, तो आज मुझे मौका मिला है। आज मैं जा रही हूँ देखने कि मॉल में कैसा होता है। लेकिन जब से मैं सुन रही हूँ तब से और अब तक में काफ़ी कुछ चेंज हो चुका है। सो लेट्स सी, चलते हैं देखते हैं कैसा रहता है। चलिए आप लोग भी मेरे साथ चलिए। हे फ्रेंड्स, मॉल में आ तो गई हूँ मैं, बट यहाँ पर तो माहौल नॉर्मल डे से भी ज़्यादा क्वाइट है। अच्छा खासा पोपट बन गया मेरा तो। बहुत कम लोग हैं, इससे ज़्यादा तो नॉर्मल डे में रहते हैं। दिखा देती हूँ एक बार, ये है ना, इससे ज़्यादा तो नॉर्मल डे में लोग रहते हैं। बड़ा वाला पोपट बना मेरा। अब मॉल में आ ही गई हूँ तो सोचा एक दो स्टोर में थोड़ा चक्कर मार लेती हूँ। क्या हुआ, आप इतने शांत, क्या सोच रहे? नहीं कुछ नहीं, मुझे ऊपर जाना है, बनाना रिपब्लिक में जाएंगे थोड़ी देर के लिए। ओके, यहाँ पे जाना आपको। चलो पहले हम एंटर करते हैं इसमें, ऑल्डो में। $135। Looks nice though. Genuine leather. ये भी वही है। Design looks good. प्राइस क्या है इसका? सेम होगा। ये सेल में है 99।
99 ये 135 भी था, 135. ओरिजिनली 135 था, 99 में। Looks भाई good. मैं तो इतना महंगा भी ना लूँ अपने लिए, इसमें तो मैं 2-3 ले लूँ, कुछ लोकल पोकल शोकल। मेरे को अच्छा लग तो रहा है, मैं देख चमाचम वाला ले लो, ये वाला डिस्को वाला। No, that's not my taste. 140. ऐसी चीज़ें टेस्ट के लिए थोड़ी होती हैं, फन के लिए। No. Looks very funny. चलते हैं फिर। सो फ्रेंड्स, अभी भी हम लोग मॉल में टहल रहे हैं और बड़ी अच्छी ये लाइटिंग वगैरह लगी हुई है मॉल में, तो अच्छा लग रहा है। जस्ट वॉक कर रहे हैं और शॉप टू शॉप टहल रहे हैं, कुछ सामान भी देख रहे हैं, लेकिन बाई करने का कोई मूड नहीं है और शॉपिंग के मूड से आए नहीं थे। तो चलिए 1-2 स्टोर में और घूमते हैं, उसके बाद वापस घर चलते हैं। आज की हमारी वॉक हो जाएगी, है ना? Yes. चलिए चलते हैं। Indoor walk. मैसेज काफ़ी बड़ा है ये ना, 3 लेवल पे है और 1 लेवल करके भी बहुत बड़े बड़े हैं। फेस्टिवल वाली वाइब्स आ रही है यहाँ। यहाँ क्या मतलब पूरे ही मॉल में है। सो गाइस, घूमते फिरते हमने कुछ ना कुछ शॉपिंग कर ही ली और अब चलते हैं घर और आज की वीडियो में यही फिनिश करती हूँ। आपसे मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर गाइस।